हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त वैद्य अमित भारद्वाज आप सबका अपने हेल्थ केयर चैनल आयुर्वेदा रत्न में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मेरा निवेदन है आप सबसे कि अच्छे अच्छे नुस्खे जानने के लिए और अपना इलाज खुद करने के लिए मेरे चैनल आयुर्वेदा रत्न को सब्सक्राइब करके उस पर पड़ी वीडियो में से अपनी हेल्थ से रिलेटेड वीडियो देखें और दवा बनाकर अपना इलाज खुद करें। किसी वैद्य या डॉक्टर के पास जाने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अपना कीमती समय और धन भी बर्बाद नहीं करना पड़ेगा। मेरी वीडियो में हर समस्या का सटीक समाधान आपको मिलेगा। कुछ तो मेहनत आपको भी करनी पड़ेगी बाज़ार से दवा लाकर बनाने की। मेरा प्रयास है आपको आयुर्वेद के साथ जोड़ना। हमारा आज का नुस्खा है खांसी पर। बलगमी खांसी, सूखी खांसी हो जो विकराल रूप धारण कर चुकी हो, ऐसी खांसी जिससे खांसते खांसते चेहरा लाल हो जाता हो, सांस फूल जाती हो, शरीर कांपने लगता हो, यकीन मानिए इस दवा की कुछ ही मात्रा लेने से कैसी भी खांसी हो समाप्त हो जाएगी दोस्तों। साथ में भूख भी खुलकर लगने लगेगी और पाचन तंत्र मजबूत होगा। गैस का पेट दर्द समाप्त होगा। नुस्खा नोट कर लें। अदरक का रस 500 ग्राम, शुद्ध शहद 500 ग्राम, काला नमक 50 ग्राम और नशादर ठिकरी वाला 20 ग्राम। एक साफ बोतल कांच की लें। अदरक का रस और शहद उसमें भर लें। फिर नमक और नशादर को बारीक पीसकर इसी बोतल में डालकर कुछ देर के लिए बोतल को हिलाते रहें। इसके बाद 1 घंटे के लिए धूप में रख दें। बस दवा तैयार है दोस्तों। ज़रूरत पड़ने पर इस दवा की एक तोला की मात्रा सुबह शाम प्रयोग करें। 2-3 दिन में ही आपको फ़र्क महसूस होने लगेगा। ज़रूरत पड़ने पर बनाकर प्रयोग करें दोस्तों। ऐसे घरेलू नुस्खे बनाकर प्रयोग में लाएं। धन भी बचेगा और अंग्रेजी दवा के साइड इफ़ेक्ट से भी बचे रहेंगे। अगर मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें और दूसरों को भी शेयर करें ताकि इसका किसी को लाभ मिल सके। मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।